ये कहानी दो दोस्तों की है, राहुल और अर्जुन की है। बचपन से साथ पढ़े, खेले, लेकिन कॉलेज में जाकर दोनों की राहें अलग हो गईं। सालों बाद एक बिजनेस कॉन्फ्रेंस में उनकी मुलाकात हुई। राहुल अब एक सफल बिजनेसमैन था, जबकि अर्जुन सामाजिक कार्यों में लगा था। दोनों ने अपनी पुरानी यादें ताज़ा की और मिलकर एक ऐसा प्रोजेक्ट शुरू किया जो बिजनेस और समाज सेवा को जोड़ता था। उनकी दोस्ती फिर से परवान चढ़ी और अब वे न केवल दोस्त थे, बल्कि समाज में बदलाव लाने वाले साथी भी बन गए। ये कहानी है सच्ची दोस्ती और नए सफर की।